अस्सलाम वालेकुम यार, आप अपने बाबा आज एक अपने पुराने दोस्त 80 साल पहले दोस्त से मिलना चाहते हैं, आपको मिलाना चाहते हैं। मैं लाहौर आया हूँ, उसके पीछे मेरे साथ है मियां मिट्टू। यार ये है मेरा मिट्टू, 80 साल पुराना दोस्त। मस्त जोक मारा रे, ये हंस रे हलकट हंस। लाहौर आया हूँ, इनके पीछे आइए इनसे मिलाता हूँ। जरा कैमरा में नजदीक। मियां मिट्टू, मेरे को बताए नहीं। तुम्हारी उम्र कितनी? 80 साल से ये चल रहा है जिंदगी इनकी। खुराक क्या खाते हो? चोरी खाते हो? अच्छा, और क्या खाते हो? सब कुछ। तो मतलब है इनके ये जिंदगी। मियां मिट्टू कुछ बोलना। मियां मिट्टू देखो, इन्होंने आवाज दी। मियां मिट्टू बोलो ना, वीर के लिए कुछ बोलो। तुम कहाँ से आए हो? ये अफ्रीका से आया था, ये पेंशन की जगाड़े में, तो किधर से रह गया था। तो अभी ये जो हमारे दोस्त के साथ होता है, मेरी भी जान पहचान बन गई है इनके साथ। मैं आता जाता हूँ लाहौर, तो आना जाना होता है। तो आज मैं इनके पीछे आया था। मियां मिट्टू भैया को बता ना, ये देखो, ये देखो, ये शिफ्ट भी हो जाता है। ये शिफ्टिंग मार है। हाँ ये देखो, आ गया जी। अब जाके मियां मिट्टू बताओ ना मेरे को, तुम क्या करते हो? कौन सा कारोबार है आपका? बोलते इसलिए शर्मा रहा है क्योंकि वो कह रहा है मैं पहले की यूट्यूब पे नहीं आया हूँ, अभी यूट्यूब पे आया हूँ। तो इनकी मियां मिट्टू बताओ ना, बताओ बेटा। मियां मिट्टू कह रहा है कि मैं तंग हो गया हूँ, अभी इनको खुराक वगैरह कुछ खिलाते हैं। दोस्त आ रहा है। The next day. अस्सलाम वालेकुम जागीरदार साहब, तुसी कुम पला उस तुलो प्रोग्राम दा माशाल्लाह। सईद भाई रासी चल रहा है, मुझे यो खोड मार करा था खालिद भाई करक वाला आगा तरव बस शाव आगा जनो जी तरवन यू नो दा मुस्तरा कजन मल्तान नर वाला हसन भाई उस्मान भाई नोस्ता और तखपला हम मुस्तराए आगे जनो जी शिरकत तरवन यू नो मौजूद वीर सरा मुलाकात हो। सही नो बस खुशुला बोदो से जी जागीरदार साहब दा कुंज कराउने तुसे राजी करक सिटी दा जी। बस मुझा लोकेशन जो शवाद है इंशाल्लाह जी 4-5 मिनट के रसीद नहीं हूँ इंशाल्लाह। और करक बाजार आज कल बहुत जो है रश है। सही औदा रस्तो मलगरी उरस तुमर गरीदा आप जरा बात करें ना हसन भाई। ये इलाका किस तरह आपको लग गया? मेरा मैं बनी जागीरदार साहब मुझे मुझसे आगारो पड़ो लग दाजी मुझे यो सईद भाई दे जनाना ब्रो मिलाऊं पे जनाना ब्रो खालिद भाई वो तरह नमाज जनाजा था वो कोर तचू और भाई उस्मान से था बोले यार बाल 2 hours later. स्टार्टिंग में भी क्या से बकवास जी जागीरदार साहब करक बाजार के रवाने उस जी जी। अच्छा सरांगे करक बाजार के वो खुरेज से येरा जना तुला खान पिलाओ बखरू जानन पिलाओ सही जानन पिलाओ आओ और बड़ा सदरिया मछली दी बगैर कांटे। अच्छा आगा यो 5 किलो बखरू हाईवे बने हाईवे बंदे मुंगसर हमार गरीब दी सब पकड़ा था।